तहज़ीब हाफ़ी का एक शेर है कि ये सड़कें तुझे मेरे तवस्सुत से जानती हैं, यहाँ तुम्हें सब इशारे खुले मिलेंगे। ये शेर बिल्कुल सादिक आता है गिलगित रोड पर। यहाँ के खूबसूरत टनल हों या पहाड़, ये अपने अंदर ऐसी खूबसूरती रखते हैं कि इंसान का दिल नहीं चाहता यहाँ से वापस जाने के लिए। आप भी इस खूबसूरत सड़क के नज़ारे करें। और ख़ास तौर पर खुबानी के बाग, जो देखने में जितने खूबसूरत हैं उतना ही उनका फल मीठा भी है। और यहाँ के लोग उससे ज़्यादा मेहमान नवाज और मीठे हैं, जिनसे दिल चाहता है कि बातें बंदा करता ही रहे, करता ही रहे। और ना वो थकेंगे और ना ही आपका दिल चाहेगा कि ये बात ख़त्म हो और ये बात ऐसे ही चलती रहे।